सो है गाइस, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल SR Vlogs 220। सो गाइस, फिर से आज आपका भाई आप लोगों के लिए एक मॉडिफिकेशन का वीडियो लेकर आ गया है। और वो मॉडिफिकेशन क्या है गाइस, और आप लोगों को थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा। और आप लोग जितने भी मेरे चैनल में नए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप लोगों के एक लाइक से ना हमें हिम्मत मिलता है वीडियो बनाने के लिए। और सो गाइस, आज का मेन टॉपिक में आता है और आज का क्या है वो वीडियो। और आप लोग ना अपने ओरिजिनल बाइक का NS 200 का एग्जॉस्ट मॉडिफाई कर सकते हो। और आप लोगों को मैं एक साउंड सुनाकर दिखाता हूँ, ठीक है गाइस, हल्का सा साउंड, और उसके बाद दिखाता हूँ वो कैसे करना पड़ता है, ठीक है गाइस। पहले स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को मैं साउंड सुना ही देता हूँ। और ये देखो गाइस स्टार्टिंग, और आप लोग साउंड सुनो गाइस, ये कितना बेसी साउंड आ रहा है गाइस, आप लोग सुन सकते हो। थोड़ा सा मैं थ्रोटल देता हूँ, ठीक है गाइस। देखो गाइस, ये मॉडिफाई करने के बाद एग्जॉस्ट डालने का भी ज़रूरत नहीं पड़ता, ठीक है। और आप लोगों को मैं दिखाऊंगा और वो कैसे मॉडिफाई करना है, ठीक है। और आप लोग थोड़ी देर वेट करो। सो गाइस, इधर ना हमने बाइक थोड़ा सा गिरा दिया, क्योंकि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ वो कैसे मॉडिफाई करना है, ठीक है गाइस। सो देख सकते हो आप इधर इसका जो अंडर बेली एग्जॉस्ट है, और उसके नीचे ना आप लोग ऐसे होल कर सकते हो। 1 2 3 4 5 6 मैंने यहाँ पर 6 होल किया है। और आप लोग जितने चाहिए उतना कर सकते हो, जितना करोगे उतना ही खतरनाक साउंड आएगा ये NS 200 का, ठीक है गाइस। और ये ना आप लोग घर पर ही कर सकते हो ऐसे मॉडिफाई। ये देखो गाइस, कोई भी पैसा का ज़रूरत नहीं पड़ता है। ये है 0 रुपीज़ कॉस्ट मॉडिफिकेशन, ठीक है गाइस। और आप लोग भी करो ऐसे ही मॉडिफाई, और बहुत ही अच्छा साउंड आता है गाइस NS 200 का। हल्का सा बेसी साउंड आता है गाइस, वो पुलिस भी कुछ नहीं कर पाता है गाइस, हल्का सा बेसी साउंड ही आता है। और बहुत मज़ेदार होता है गाइस राइड करने में। और आप लोग देख ही सकते हो यहाँ पर मैंने कैसे किया, आप लोग भी कर सकते हो ऐसे ही मॉडिफाई। और ये देखो बाइक हमने थोड़ा सा गिरा दिया, और आप लोगों को दिखाने के लिए इधर ना हमने टायर रखा है और उसके बाद गिरा दिया, और कोई भी स्क्रैच नहीं होता इसकी वजह से। और कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके बता दो, ठीक है। और मैं पहले बाइक खड़ा कर देता हूँ, ठीक है। और मेरे पास कोई भी नहीं है, मैं अकेला वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा सा दिक्कत होगा, आप लोग वेट करो। ये देखो मैंने बाइक खड़ा कर दिया, और कैसा लगा आप लोगों का ये छोटा सा मॉडिफाई। और आप लोगों को एक बार आप लोगों को मैं एग्जॉस्ट सुना कर दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखो गाइस, ये देखो गाइस कितना अच्छा साउंड आ रहा है। और आप लोग भी करो ऐसे ही मॉडिफाई गाइस। और ये मेरा फुली मॉडिफाई बाइक है गाइस, ये देख ही सकते हैं आगे से पीछे से बहुत ही खतरनाक लुक्स आता है। और ये देखो गाइस, और कैसा लगा आज का मॉडिफिकेशन कमेंट करके बता दो, ठीक है गाइस। और आप लोग भी करो ऐसे ही मॉडिफिकेशन, कोई भी एग्जॉस्ट डालने का ज़रूरत भी नहीं पड़ता। और ये है 0 रुपीज़ कॉस्ट मॉडिफाई, अपने घर पर ही कर सकते हो ड्रिल मशीन से। और कैसा लगा आप लोगों का आज का वीडियो, और अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।